motion. नमस्कार दोस्तों, मैं फिर से आप सभी लोगों को मेरे चैनल पे वेलकम करता हूं। आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके हाजिर हुआ हूं, मल्टीपल रिंगटोन। कि आप अपने फ़ोन में अलग अलग रिंगटोन रख सकते हैं। जैसे एक कॉल आया तो पहले बजे, फिर दूसरा कॉल आया तो दूसरे बजे, तीसरा कॉल आया तो तीसरी बजे, क्योंकि हम सभी को एक रिंगटोन पसंद नहीं आती ज़्यादा देर तक। तो हर बार अलग अलग बजनी रहनी चाहिए, थोड़ा मज़ा आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अपने प्ले स्टोर में जाइए और सर्च बार में टाइप करें रैंडम रिंगटोन मैनेजर। और ये जो पहला वाला ही है ना, बेल के आइकॉन की तरह, वो इंस्टॉल कर लीजिए। छोटी सी एप्लीकेशन है, उसकी रेटिंग भी बहुत अच्छी है, 4.2 की है। और मैंने तो इंस्टॉल कर लिया है, तो सिंपली मैं ओपन कर दूंगा। ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह का आएगा। आप पहली बार डाउनलोड करेंगे, आपको थोड़ा नेक्स्ट करना पड़ेगा, 1-2 बार एक्सेप्ट करके नेक्स्ट कर दीजिए तो आ जाएगा आपका जो भी रिंगटोन होगा, जो भी कुछ होगा। मैं यहाँ से थोड़े बहुत मैंने सिलेक्ट करके रखे हैं, कितने थोड़े और सिलेक्ट कर लेते हैं, देखिए ये। और यहाँ से फिर ये आपको थोड़ा वेट, ये सेटिंग जैसा दिख रहा है आपको आइकॉन, ये इस पर सिंपली प्रेस कर दीजिए। तो ये देखिए सब सारी की सारी रिंगटोन ऐड हो गए हैं आपकी प्लेलिस्ट में। तो जब भी आपका कोई कॉल आएगा तो उस पर अलग अलग बजेंगी रिंगटोन, कोई भी बज सकती है। ऐसा नहीं कि एक ही बजेगी। आपके जो पहले रखते थे अपने फ़ोन पे, चेक रख दी, वही बजती रहे। कोई भी रिंगटोन रख सकते हैं। मैंने तो यहाँ पे मेरे में रिंगटोन तो एक दो ही, फिलहाल तो मैंने सारे गाने ही रख दिए हैं। तो वैसे आपका बजेगा अलग अलग रिंगटोन हर रोज़। तो गाइस, वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल फ्री है, तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि मेरा नया चैनल है। जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो मैं और वीडियो बनाने के लिए एक्सपायर होऊंगा। और थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइस। जय हिंद, वंदे मातरम।